जीत सकते हैं एक गेम को खेल के पेटीएम कैश। तो सबसे पहले दोस्तों आपको एक लिंक का ज़रूरत पड़ेगा। तो वो लिंक क्या है मैं आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया रहूँगा। तो दोस्तों वो लिंक है, यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ। मैं ऑलरेडी कॉपी करके रखा था इस लिंक को। दोस्तों याद रखिएगा, एक लिंक से डाउनलोड करना ज़रूरी है, तभी आपको साइन अप बोनस जो कि 10 रुपीज़ पेटीएम कैश है तभी आपको मिलेगा। तो दोस्तों ये लिंक मैं आपको सिंपली इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर मैं दे दिया रहूँगा। तो दोस्तों अब उस लिंक को क्लिक करके देखिए दोस्तों, आपको ये वाला गेम मिल जाएगा, बल्ब स्मैश। तो दोस्तों आप देख सकते हो, बेस्ट गेम ऑफ 2017, बहुत मज़ेदार गेम है। मैं एक मोबाइल पे खेलता हूँ इस गेम को। तो देखिए दोस्तों, अब आपको इस गेम को सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। तो मैं इंस्टॉल पे क्लिक कर लेता हूँ और आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये गेम डाउनलोड होने लगा है और कुछ ही देर में ये गेम डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले तो एक इम्पॉर्टेंट बात बता देता हूँ कि आपको कोई ना कोई लिंक से इस गेम को डाउनलोड करना ज़रूरी है, तभी आपको 10 रुपीज़ का पेटीएम कैश एज ए साइन अप बोनस मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको हमारे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है और सबसे ऊपर में आपको लिंक मिलेगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो के बाद इस गेम को वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। अब मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, 4.6 का रेटिंग है, बहुत ही मस्त गेम है। मैं पर्सनली खेला हूँ इस गेम को और बहुत ही अच्छा रेटिंग भी आप देख सकते हो। ये कुछ लोग फेक लिख देते हैं, उनको समझ में नहीं आता है कि गेम कैसे खेलता है और कैसे अर्न करता है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ये गेम 100% ओरिजिनल गेम है और मैं कैसे कमाया जाता है इस गेम में पैसा, मैं आपको वो भी बताऊँगा। इसका कॉन्सेप्ट भी बहुत अच्छा है। तो देखिए दोस्तों, अब गेम को ओपन करने का बारी है। तो देखिए दोस्तों, गेम को चलिए ओपन कर लेते हैं। अब आप देख सकते हो दोस्तों, आपको फेसबुक से लॉगिन करना है इस गेम को। तो ध्यान रखिए, एक अच्छा सा जेन्युइन सा आईडी इसमें फेसबुक से लॉगिन कीजिए, कोई फेक आईडी का इस्तेमाल मत कीजिए। लेकिन आप कर भी सकते हो, वो आप पे डिपेंड है। मैं खुद करता हूँ तो मैं भी करूँगा फेक आईडी का ही इस्तेमाल। अभी आपको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता एक्चुअली। आप पेटीएम कैश जो मंगाओगे इस ऐप के थ्रू, तो वो आप किसी भी नंबर में मंगा सकते हो। तो चलिए दोस्तों, मैं अपना डाल देता हूँ ईमेल आईडी। तो दोस्तों मैं फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी और पासवर्ड मैं डाल दिया हूँ। अब मैं इस पे नेक्स्ट पेज पे देखिए दोस्तों, आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो दोस्तों, आपका जो बल्ब स्मैश गेम है वो लॉगिन होने लगेगा। तो थोड़ा सा वेट कीजिए। तो दोस्तों आप देख सकते हो, आपको 10 रुपीज़ का वॉलेट बैलेंस यहाँ पे मिल गया है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखिएगा, अपना नंबर डालना पड़ेगा, रिडीम करना पड़ेगा। इसमें दोस्तों आपको एक चीज़ दिख रहा है, मैं आपको झूठ नहीं बताऊंगा, मिनिमम ₹100 रिक्वायर्ड। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, आप ये आराम से अर्न कर सकते हो। देखिए दोस्तों, नीचे लिखा हुआ है रेफर फ्रेंड्स एंड अर्न 5 पर रेफर। अगर आप 5 रुपीज़ अर्न कर सकते हो एक रेफर का, ठीक है। और अगर आप रेफ़र नहीं कर सकते हो, चलिए मेरे जैसा ही अगर आप हो कि रेफ़र करना आपको पसंद नहीं है, तो आप सिंपली क्या कीजिए, प्ले एंड विन डेली एंड वीकली लीग एंड यू कैन अर्न अप टू 1000। तो देखिए दोस्तों, आप इस गेम को डेली प्ले कीजिए और आपको डेली और वीकली रैंक में अगर आपका रैंक मिल जाता है तो आप इसमें अर्न कर सकते हो 10, 20, 30 करके। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ इस गेम का कुछ नियम। सबसे पहले देखिए दोस्तों, आप यहाँ से इन्वाइट कर सकते हो, पर इनवाइट का 5 रुपीज़ मिल जाएगा दोस्तों आपको। और यहाँ पे आपका प्रोफाइल है, देखिए मैं अभी फ़िलहाल कोई गेम अभी खेला नहीं हूँ, इसीलिए 0 दिखा रहा है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे सेटिंग आपको मिल जाएगा, इनवाइट यहाँ पे या कुछ भी, ये सब छोड़िए। अब स्टार्टिंग देखिए, गेम मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ। बहुत आरामदायक गेम है, बहुत आसानी से आप इस गेम को खेल सकते हो और पैसे कमा सकते हो। तो देखिए दोस्तों, सिंपली मुझे ऐसा करके खेलना है। तो आप देख सकते हो दोस्तों, मुझे इस छोटे से लेवल को पार करने का 200 कॉइन्स मिला। अब मैं उन 200 कॉइन्स को अपने पॉइंट्स में आ जाएगा दोस्तों, वो ऑटोमेटिक आता है, वो इस कंपनी की तरफ से आता है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं सेकेंड राउंड भी पूरा करके दिखा देता हूँ आपको एक बार। ये सब आपको खेलना है, आप कैसे खेलते हो ये आप पे डिपेंड है। तो देखिए, आपको हर टाइम आपको रैंक आपका नीचे आते रहेगा, यानी कि रैंक आपका हाई में जाते रहेगा। तो चलिए दोस्तों, ऐसे करके आप खेल सकते हो। चलिए मैं अभी नहीं खेलने वाला उतना, लेकिन ये सब आप लेवल देख सकते हो। और देखिए दोस्तों, ये सब कुछ लेवल है, अगर आप डेली और वीकली पार कर देते हो इस लेवल को, तो आपको बिल्कुल पेटीएम कैश मिलेगा, भारी मात्रा में पेटीएम कैश मिल जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख सकते हो, डेली वाला में रैंक अभी 5921 है और वीकली में
35 260 है। देखिए दोस्तों मैं अभी 2 लेवल ही खेला हूँ। वैसे दोस्तों मैं आपको सच बताऊँ तो आप इस गेम में 5 या 6 लेवल पार करो तो आपका रैंक बहुत ही हाई में चला जाएगा। एक्चुअली बहुत ज़्यादा अभी डाउनलोड हो रहा है ये गेम, तो इसीलिए इतना प्लेयर है, इसीलिए 1-2 लेवल में इतना रैंक है। तो 5-6 लेवल ज़्यादा से ज़्यादा आराम का लेवल है। मैं अपना ओरिजिनल मोबाइल पे 2 घंटा पहले ये गेम डाउनलोड किया था और वहाँ से मैं अभी उस मोबाइल में शायद 171 या 72 रैंक में था। तो मैं 2-3 लेवल और खेलूँगा, मैं रैंक में घुस जाऊँगा और मुझे उस मोबाइल में पेटीएम कैश मिल जाएंगे। तो आप बिल्कुल इस गेम को खेल सकते हैं दोस्तों। याद रखिएगा 10 रुपये साइनअप पे अगर आपको लेना है तो आपको सिंपली इस वीडियो के नीचे गए डिस्क्रिप्शन में जाकर आपको लिंक मिलेगा इस गेम को डाउनलोड करने का। और ध्यान रहे कि करेक्ट इनवाइट लिंक से ही आपको डाउनलोड करना है, तब आपको 10 रुपीज़ मिलेगा। अगर आप डायरेक्ट प्ले स्टोर में जाकर करते हो तो 0 रुपीज़ आपको यहाँ पे दिखेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। इस गेम को बिल्कुल डाउनलोड कीजिए। मैं आपको बोलता हूँ कि इससे आप ढेरों सारे पेटीएम कैश या फिर मोबाइल रिचार्ज अर्न कर सकते हो। कुछ ही दिनों में ये गेम 50,000 डाउनलोड हो चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो दोस्तों ठीक है, मिलते हैं फिर किसी दिन किसी ट्रिक के साथ। तब तक के लिए स्टे हैप्पी, थैंक यू, टेक केयर। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए दोस्तों।